हेलो गाइस, मैं विनय। तो आज हम बात करेंगे हमारी बलिनो के अंदर साउंड सिस्टम करेंगे। मतलब एक बेसिकली अब बात हम करेंगे हमारी बलिनो का साउंड सिस्टम। ये सेम सिस्टम टेस्ट मैंने पहले भी किया था बलिनो का, सेम गाड़ी थी, यही गाड़ी थी, इसका मैंने पहले भी किया हुआ है। लेकिन जो मैंने वीडियो अपलोड करी थी वो साउंड सिस्टम वाली गाड़ी की, इस गाड़ी की, कि भाई कैसे क्या क्या कितना बेस, हर चीज़ ट्रैवल वगैरह हर चीज़ मैंने इसमें शेयर किया था। तो उस वीडियो के अंदर भाई बहुत लोगों को वो आई कि भाई आप प्लीज़ सर दोबारा से सेम गाड़ी का साउंड सिस्टम करके हमारे दोबारा अपलोड करें, हम दोबारा ये देखना चाहते हैं, हम दोबारा इंटरेस्टेड हैं। बहुत लोगों ने कमेंट किए थे। तो आज उन्हीं लोगों के लिए भाई मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ कि भाई क्या इसका आउटपुट है। और आज मैं आपको मतलब बेसिकली एक चीज़ और बताऊँगा कि आप अपनी जो गाड़ी बलिनो है इसके अंदर आपको बेस्ट अगर वो चाहिए, धमधम चाहिए, मतलब बेस ट्यूब वाली फीलिंग चाहिए विदाउट बेस ट्यूब की। मतलब यार वही बात है, सोचने वाली बातें हैं कि भाई देखो बिल्कुल बेस ट्यूब वाली तो फीलिंग आई नहीं, लेकिन हाँ भाई फीलिंग उतनी मिल जाएगी आपको। मतलब गाड़ी में आपको धमधम हो रही है पूरी, आप बैठे हो, गाड़ी पूरी धमधम दूध रही है पूरी, अंदर से बैठे हो और गाड़ी पूरी हिल रही है, पूरी वाइब्रेशन आ रही है गाड़ी के अंदर, अंदर से धम धम वाली। मतलब बाहर दुनिया में नहीं सुना पाओगे आप इसके स्पीकर से, जो इसके आपको हार्मन कंपनी के स्पीकर मिलते हैं और डॉट ट्विटर मिलते हैं हार्मन कंपनी के, प्लस जो इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो भी हार्मन का ही है। तो आप भाई उससे दुनिया को तो नहीं सुना पाओगे दम जो बेस ट्यूब में करते हैं। लेकिन हाँ भाई आप जो इसके सिस्टम है ना, उसके अगर आप सेटिंग को अगर एडजस्ट करके आप खुद गाने सुनो ना, गाड़ी बंद करके शीशे सारे ऊपर करके, तो आपको ज़रूर फील हो जाएगा कि भाई हाँ भाई गाड़ी में बढ़िया कंपनी के बढ़िया सिस्टम लगे हुए हैं और बढ़िया दमदम हो रही है। तो वो चीज़ मैं आपको भाई सेटिंग में करके दिखा दूँगा कि कहाँ पे सेटिंग रखनी चाहिए और किसका मतलब क्या होता है, बेस का मतलब क्या होता है, ट्रैवल का मतलब क्या होता है और मिड्स का मतलब क्या होता है, मैं आपको वो भी शेयर कर दूँगा। तो चलो अपने भाई वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब अपना गाड़ी के अंदर चलते हैं। तो ये गाड़ी के अंदर गेट खुला, गाड़ी के अंदर बैठ गया, इसको स्टार्ट कर लेते हैं। तो भाई एक चीज़ बताता हूँ, ये वन क्लिक पे तो देखो सर बस ये मिरर्स अनफोल्ड होंगे और ये अपन जो इंफॉर्मेशन सिस्टम है ये ऑन होएगा। जो हमारी MID है उसमें कुछ भी मतलब चालू नहीं होएगा, वो बंद ही रहेगी। सेकंड क्लिक पे जो इसकी MID है वो ऑन हो जाएगी, जब हो गई है ऑन, प्लस जो इसका AC कंट्रोल है वो ऑन हो जाएंगी। इसका जो ये तो पहले से काम करते हैं। और बाकी आप क्या कर सकते हो, हाँ मतलब यही है बेसिकली, और आपकी विंडो का काम करना शुरू कर देगी सेकंड क्लिक में। अगर आप अब थर्ड क्लिक दबाते हो इसको विदाउट प्रेसिंग द क्लच, तो गाड़ी हो जाएगी बंद। जैसे MID ऑन है अभी, तो गाड़ी हो गई बंद, ये भी बंद, ये भी बंद, ये भी काम करना बंद, सब कुछ बंद हो गया। लेकिन अब सेम सेकंड क्लिक के बाद फर्स्ट सेकंड क्लिक में ये हो जाता है, सेकंड क्लिक में MID प्लस विंडो पावर विंडो ऑन हो जाती है। और थर्ड क्लिक करोगे आप अगर आप क्लच पेडल दबा के, तो गाड़ी हो जाएगी स्टार्ट। तो हम इसका स्टीयरिंग ले आते हैं व्हील स्ट्रेट लाइन में, अंदर बैठ गए। ये आप देख रहे हो कि स्टार्ट हो रहा है हमारा, इन्फॉर्मेशन को स्टार्ट होने देते हैं। MID हमारी स्टार्ट है, बाकायदा तलाक नहीं हुआ है इसलिए ये हमारा जो MID है वो स्टार्ट हो चुका है। तो अब हम कर लेते हैं फ़ोन हमारा कनेक्ट। फ़ोन कनेक्ट करने के लिए आपको जो ऊपर से जो दिया जा रहा है और स्पेसिंग में दबा के आपको पेयर डिवाइस में जाना है। अगर आपका फ़ोन पहले से कनेक्ट हो रखा है तो ये उसमें शो कर दिया कि आपका फ़ोन कनेक्ट हो गया, आपका जो आईफोन है वो कनेक्ट हो गया है। यहाँ जाके अपना भाई ब्लूटूथ पे चले जाओ, कोरोनरी आर्टरी डिसीज सच एज एंजाइना, और ये गाने मैंने प्ले कर दिया। तो अब मैं आपको क्या दिखाना चाहता हूँ कि भाई आप अपनी कौन सी सेटिंग में रख सकते हो इसको गाना प्ले करने के लिए, कि जिसमें आपको बढ़िया दमदम मिलेगी। तो इसकी सेटिंग दिखाया था आपको, ये तो आपको भाई खुल गया कि आप भाई FM AM DRM USB लगा रखी है मैंने यहाँ पे, तो वो भी शो कर रहा है, और ब्लूटूथ का। और जिसने भाई ये USB वाली वीडियो नहीं देखी कि हम खड़ी गाड़ी के अंदर कैसे वीडियो प्ले कर सकते हैं, तो वो भी आप देख सकते हो, मैंने वो डाल दिया, उसका आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वीडियो का। तो अब हम सेटिंग दिखा देता हूँ कि आपको कौन सी सेटिंग रखनी है इसको बढ़िया मिड्स एंड बेस में लाने के लिए। देखो मैं गाना प्ले करता हूँ, फिर आपको दिखाऊंगा। जो हमें कंपनी गाड़ी मिलती है तो हमें ये चीज़ हमें यहाँ मिलती है, हर चीज़ स्टॉक पे मिलती है। तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे बेसिकली कि भाई इनका रोल क्या है, बेस क्या होता है, मिड्स क्या होता है, ट्रेबल क्या होता है। तो मैं गाना प्ले करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये गाना मैंने प्ले कर दिया, फ़ोन की जो ये वॉल्यूम है फुल है। तो यहाँ से मैं इसको कर लेता हूँ लगभग 20-22 के आसपास में। ये कर दिया। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इनका मतलब क्या है। बेस देखना, ये बेस है, मतलब गाड़ी बस
में बेसिकली गाने की जो है ना दमदम है वो ही आएगी ज़्यादा, बाकी सब कम हो जाएगी। अब गाड़ी में फुल फुल गाड़ी में दमदम हो रही है। आपको इसको फुल नहीं रखना है, आपको इसको यहाँ पे रखना है 7 पे या 8 पे। फिर आपका आता है मिड्स। मिड्स होते हैं आपकी मेन जो गाने की जो लय होती है, जो गाना गा रहा है वो जो भी शब्द बोल रहा है उनको कैच करेगा और उनको हाईलाइट करके उनको तेज करेगा वो। जैसे मैं गाना प्ले करके दिखाता हूँ, ये गाना प्ले किया, अब ये मेन सिर्फ गाने को पकड़ेगा, अभी गाना पकड़ रहा है। अभी देख सिर्फ अब जो गाने ये जो है इन्फॉर्मेशन सिस्टम ये सिर्फ गाने को पकड़ रहा है। दमदम सब कुछ पीछे छोड़ दिया, ट्रेवल जो उसकी छनछनावट होती है उसको पीछे छोड़ दिया, बस अभी गाने की लय पकड़ रहा है कि गाना गा क्या रहा है। तो ये मिड्स ये होती हैं। फिर तीसरा आता है ट्रेबल। ट्रेबल हमारा होता है छन छन, जैसे कुछ भी पजे बजना, एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि जैसे कुछ भी और मान लो जिसके अंदर छन छन हो जाती है ना, तो ये ट्रेबल वो होता है जो हमारी छन छन उसको कैंसिल करेगा। जैसे मैं दिखाता हूँ, अभी 0 है। रुक जाना सच्ची दिल जो मेरे सीने विच है, क्यों ने अपने मथे उत्ते कलसी बिंदी लाई, मैं तो मर जाना सच्ची हुण जे मेरे कोल। अभी आपको एक चीज नोटिस करेंगे, छन छन आवाज जब बहुत शार्प आ रही है, मतलब कान में चुभ रही है, तो वो ये काम करते हैं। ट्विटर का काम ये होता है छन छन आवाज को कंट्रोल करना, अप एंड डाउन करना। जिनके अंदर ये चीज़ नहीं होती, ट्विटर नहीं होते, उनके अंदर छन छन आवाज़ एज कम्पेयर इतनी हाई नहीं आती है। ठीक है, ऑप्शन उनके अंदर भी होगा कि ट्रेवल का, लेकिन वो जो आवाज़ होगी वो हमारे स्पीकरों से आएंगी फिर, ना कि ट्विटर, जिनके अंदर ट्विटर नहीं होंगे। तो अब मैं भाई आपको बेसिक बताऊँगा कि आपको कौन सी सेटिंग में इसको रखना है कि आपको धमधम की आवाज़ बढ़िया फील होगी। तो आपको भाई जो बेस है वो आपको 7 या 8 पे रखना है अपने अकॉर्डिंगली। 2 पे मिड्स रखनी है, 2 या 3 पे। ट्रेबल रखना है 3 या 4 पे। इसका फ़ायदा क्या होगा कि बेस होगा वो थोड़ा ज़्यादा आएगा, गाना हमारा इन्फॉर्मेशन सिस्टम पहले ऑलरेडी पकड़ता ही है, मतलब गाना ही जो मेन तो है, गाना बज ही रहा है, तो उसको थोड़ा हल्का और बढ़ा देंगे ताकि हमें धमधम तो मिले लेकिन सब गाना भी सुनाई दे। तीसरा, ट्रेबल हम इसलिए तेज़ रख रहे हैं क्योंकि अगर धमधम और गाना तेज़ कर देंगे और छन छन की आवाज़ नहीं आएगी तो गाना कुछ कॉम्बिनेशन नहीं बनेगा, थोड़ा आधा अधूरा गाना लगेगा। इसलिए हमें थोड़ा ट्रेबल को भी हमें 3 या 4 पे रखना है। और बेस मैं ज़्यादा इसलिए रिकमेंड नहीं करता क्योंकि भाई इससे कंपोनेंट जो दरवाजे वो छन बजने लग जाते हैं, दर बजते हैं, उसके बाद ज़्यादा करने के बाद कंपोनेंट की बेस खोलने के बाद। या तो आपको मैं रिकमेंड करूँगा इसके अंदर आप गेट के अंदर डैम्पिंग करवा दो, जो 500 रुपये की पर शीट होती है डैम्पिंग, जिससे आपको गाड़ी के अंदर रैटलिंग नॉइज़, जो रैटलिंग मतलब होती है खड़ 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 आवाज़ नहीं आती रफ रोड्स पे, वो होती है रैटलिंग नॉइज़, तो वो कम हो जाती है उससे। डैम्पिंग क्या होती है, एक्चुअली एक लेयर होती है मोटी मोटी mm की होती है, डिफरेंट mm की आती है, वो लेयर होती है जो आपकी गाड़ी के अंदर ये रुकावट, मतलब रुकावट किस चीज़ की, ये रैटलिंग नॉइज़ रुकावट उनको कंट्रोल करती है, तो उसके ऊपर होती है। तो अब गाना सुनना। तेरे मेरे कोल लाके आउंदी ओ बचा लो जी मैनू इना दोखियां तो, मेरा कत्ल करन नू फिरदियां ने जो, बचा लो बचा लो। अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो एडजस्ट आप। कोई जादू करया। बाकी तो ऐसे गाने प्ले करने पे हमारे भाई वीडियो के ऊपर कॉपीराइट पड़ जाता है, लेकिन आपको सुनाना भी चाहता मैं, इसलिए मैं गाने प्ले कर रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो को पता है कि कॉपीराइट के अंदर आएगी, तो इस वीडियो को मैं डिलीट कर दूंगा, लेकिन आप देख लेना। ऐसे गानों पे पंजाबी गाने मतलब सिर्फ और सिर्फ हम इंग्लिश गाने प्ले कर सकते हैं यूट्यूब चैनल के ऊपर, कुछ भी गाना वगैरह सैंपल देने के लिए। ऐसे पंजाबी गाने नहीं कर सकते प्ले, ऐसे पंजाबी गाने वगैरह हिंदी गाने प्ले नहीं कर सकते विदाउट एनी परमिशन ऑफ द जिसने गाना बनाया उस कंपनी से। तो मैं तो इसने किसी परमिशन ले रखी, इसलिए कॉपीराइट पड़ सकता है, तो मैं गाना प्ले कर रहा हूँ। गाना है भाई भाई सिद्धू मूसेवाले का, ये खोल।
अभी गाड़ी में बहुत बढ़िया दमदम हो रही है। अगर आप इस चीज़ को खुद बैठ के अगर फील करोगे ना तो आपको ज़्यादा महसूस होगा। अभी मैं आपको ज़्यादा फील नहीं कर पाऊंगा, लेकिन अगर आपका सेम गाड़ी है ना जटा, तो उस गाड़ी में बैठ के देखना, फील करना, आपको बहुत महसूस होगा बढ़िया चीज़ कि भाई हाँ भाई दमदम बहुत बढ़िया हो रही है, प्यारी दमदम हो रही है, सुनने में मज़ा आएगा आपको। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग मेरी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें आपका फेवरेट पार्ट, कुछ भी आप चीज़ आते हो कि हमें भाई ये चीज़